feet. We're going to do some long form improv for you. We're going to take a suggestion. We're going to do scenes. There will be characters. There will be stories, things, themes, stuff will happen. We have no idea what it'll be because it's all made up. We are improvising. To begin, it's going to be about 20 minutes long. So relax. To begin, we will need from you a word. One word. Misogyny. Something less loaded. Saurabh. Boring. Huh? You're being boring. Come on. Something less loaded. Yeah, Dego, if you give us a theme, nah, then we are just gonna have to act on your orders. We like our freedom. Can we have a word? Preferably like a thing. Chatpata. Huh? Chatpata. Chatpata. Our word is chatpata. So I couldn't really tolerate spicy foods at all. Way back, this was when I was around 10 to 11 years old. मैं चना पापड़ी जो है बिल्कुल मसाले के बगैर खाता था एंड एनी ऑफ द चटनीज सो इट वाज अ वेरी ब्लैंड अफेयर एंड दिस वाज क्वाइट अ प्रॉब्लम बिकॉज मैं रेस्टोरेंट्स पर इफेक्टिवली नहीं खा सकता था अगर मैं सीख कबाबी खाने जाता था तो अब्बू फ्यूटिलिटी में जो है रिक्वेस्ट करते थे कि इनके सीख कबाब ज़रा कम मिर्ची के साथ दैट वुड ऑब्वियसली नेवर हैपन और वो फिर मुझे एक्स्ट्रा पराठे के साथ एक एक निवाला खिला देते तो दैट वॉज माई इल्यूजन of less spice. And that's all I have to say about chatpata. जब मैं छोटा था और मैं रेस्टोरेंट्स में जाता था तो एक मसला होता था कि I really enjoyed, well I still enjoy it, but especially as a child when I had recently discovered it, I really enjoyed urination. The danger with me was कि अगर इसको रेस्टोरेंट लेके जाओगे तो ये कहीं ना कहीं गायब हो जाएगा और बिल्ली की तरह या कुत्ते की तरह कहीं कोने में कुछ कर लेगा तो मैंने ये पीसी तक में किया है और अपने माँ बाप को वहाँ एम्बेरस किया था लेकिन देयर वाज अनदर इंसिडेंट एट दैट सेम रेस्टोरेंट एट द पीसी एट द पाकिस्तानी इन 1994 ठीक है और मेरी बड़ी बहनें और मेरे कजन्स कहीं गायब हो गए थे everyone sat for dinner and then they like went off somewhere nobody knew where they were and when they came you know then eventually they came back and my father of course couldn't yell at them because like we're in a restaurant and he's just like what the hell were you people and I couldn't understand you know why aren't you saying the thing that you usually say dad so I said it loudly haram zadiyan kahan gaye the tum sab so I used to go to a madrasa when I was really young और मदरसे में ना साल में एक दफ़ा एक पार्टी होती थी जहाँ पे सबको अलग अलग चीज़ें लाए लाइक समवन वाज असाइंड टू ब्रिंग द समोसा समवन वाज असाइंड टू ब्रिंग द कोक सो व्हाट आई डिड वाज दैट डे वी गॉट ऑफ अर्ली और व्हाटएवर और यूजुअली मैं किसी के साथ घर जाती थी बट मैं जल्दी अकेले घर पर राइट अक्रॉस द स्ट्रीट मैं खुद ही आ गई क्योंकि मैं जल्दी आ गई आई थॉट कि यू नो कोई ट्रिक प्ले करते हैं फैमिली पे सो आई वेंट एंड आई हिड बिहाइंड अ काउच फॉर द नेक्स्ट 4 hours थिंकिंग के ओ व्हाट अ ग्रेट गेम ऑफ हाइड एंड सीक What I didn't know was everyone was losing their shit because they thought ki ye bachchi abduct ho gayi hai you know they're like running around and I thought I would be rewarded somehow ki like tumne kitni achhi trick play ki but bahut darn badi thi chup raha ya koi dhoom nahi payega kisi chup raha ya chillenge Thank you. No one will be worried. Hey. हाँ हाँ. कोई मतलब मसला नहीं. Excellent. हाँ. मतलब वो तुम्हें नहीं ढूंढने. Uncle, are you sure? हाँ हाँ. Of course, बेटा. मैं तुम्हारे माँबाप को जानता नहीं हूँ क्या? हाँ हाँ. I know. But वो नहीं ढूंढने में तुम्हें. नहीं ढूंढने. हाँ हाँ. वो प्यार ही नहीं है मुझसे. वो. You can have whatever you want, but don't expect any emotional
support from your mother. Okay, mom. Right, so like you remember that conversation? Huh? Matlab tum why you like tumhe samajh to aa gaya ho? I just thought they didn't mean it. No, dude, like they mean it. Rahat uncle, I've seen on TV about how parents are supposed to be. I have friends, matlab in my grade. Look, welcome to real life. यहाँ टीवी वाले पेरेंट्स तो नहीं होते ना? You see lots of other things on TV. Well, मेरे दोस्त के पेरेंट्स. My दोस्त के पेरेंट्स. हाँ, किसी के घर में कुछ ना कुछ तो होता है. हैं. हाँ, तुमने अंदर की बातें नहीं देखी ना अभी तक. Oh no. Does that mean nobody's parents love their children? No, like my parents loved me. My parents loved us. हैं. हाँ हाँ, we had fantastic family. Yes, but this is why it just upsets me that Taimur has become like this. इसीलिए मैं तुम्हें मतलब दिखाना चाह रहा हूँ कि हमारे बाप है कैसा. रास्ते के तो क्या मतलब? अबू जो है पहले did he love people? Does he love my mom? Yeah, I think he loves your mom, but that's because they're just like each other. Oh, they're just like each other. हाँ. Wow. I think. Recalling having a similar conversation with my dad, वो भी कुछ इसी तरह का कह रहे थे. हाँ, कि मतलब बेटा मैं तुम्हारे लिए चीजें ला सकता हूँ. हाँ, लेकिन छुपे रहो ना, छुपे रहो. लेकिन मतलब अगर कभी दोस्तों वगैरह के साथ मसला हुआ तो फिर मेरे पास रोते नहीं आना. हाँ, तो इसीलिए मतलब मैं अपने दोस्तों अगर मेरे साथ पंगा करते तो मैं पीट देता हूँ. अच्छा, तू पीट देते हो? हाँ. तो पता है मेरे जैसे. हाँ हाँ, मैं भी पीट देता था लोगों को, इंक्लूडिंग योर फादर. आप लोग पीटते थे? हाँ हाँ, हालांकि मैं छोटा हूँ. आओ राशि चाचा. हाँ हाँ भाई, तुम ऐसा करो, तुम ना मेरे साथ आ जाओ, छोड़ दो इन दोनों को, बड़े मनहूस हैं. ओके राशि. What do you mean, Veda? You're leaving me. I know I don't love give you, but how can you? Mom, it's okay. I know those are fake tears. Rajbhattu told me all about this. It happens. Asshole. Don't abuse, Mom. This is why I had four kids, you know. Because I knew backup hona chahiye. I'm always prepared for loss. You know? And you didn't even tell me that I had brothers and sisters. Do I have a brother? Do I have brothers? Do I have sisters? Dita, this is how I secure myself, okay? But you will understand these things when you're older. Okay, it's Mom. Okay. Go live with Rashid, uncle. Well, Mom, we don't care. You know, I just didn't want to believe this. I mean, your tears have dried up. You don't really feel anything. How the fact that I'm going? I'm not sick to be a mother. Okay, Mom. Dad. I'm sorry for the troubled adulthood you have. I take full responsibilities. So, mujhe jitni galiyan dena de dena. I can handle it. I have a thick skin. Anyway, I have to go to my party. आपकी थाल आ गई है. अब आपके पास आपने जिस तरह रिक्वेस्ट किया है, इसके अंदर एक्स्ट्रा मलाई डाली है ताकि इसकी जितनी भी चटनी है वो खत्म हो जाए. इसके अंदर एक्स्ट्रा मसाला डाला है ताकि आपको चटपटा लगे, उसको एक्स्ट्रा क्रिस्पी रखा है जिस तरह आपको पसंद है. और साइड में आइस ठीक है मैडम. और कुछ और? दो कोक. वेटरिंग का काम कितने पैसे मिलते हैं? और दिहाड़ी के ऊपर होता है.
अच्छे दिनों पे बन जाते हैं अच्छे खासे, बुरे दिनों पे नहीं बनते। अच्छा, तो आज मतलब मिल जाएंगे ना आपको? मैडम आप अकलौती का अच्छा मेरे मेरे आज की तो वैसे कितना है? हाँ कल किसी दिन तो 100 लोग भी आए थे। हाँ 100 लोग, लेकिन आप उसे चाय दे मैं एक कॉफ़ी नहीं आती ना। मैम आपको मुझे लग रहा है कि कोई नाराजगी है मेरे साथ, आप सारी बार बार ऐसी बातें कर रही है, खाली है ये यहाँ पे, ये आपको मुझे बेइज्जत की बात कर रही मैम। आप अगर ये खरीदने का सोचिए, मैं बता रहा हूँ आपको बेहतर डील कहीं ही नहीं मिलेगी। मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि ये इसकी प्रॉपर्टी वैल्यू आज तक ऊपर गई नहीं है, इतनी ऊपर नहीं गई है, और मैं आपको सबसे बेस्ट रेट दूंगा। हमें खाना भी मिलेगा, आपको खाना मिलेगा तो फिर वापस सैलरी हो जाएगी, आप यहाँ पे रह लेंगे, मैं आपको घर, मैं आपको किचन में बिस्तर लगा दूंगी। वो पीछे वाला कमरा है ना, वो स्टोरेज नहीं हो मेरा कमरा। ओ, तो फिर आपके पास मुझे मेरा तो घर है, मतलब आपको तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी, मैं आपको बिस्तर ही दूं। आप बहुत ही हार्ड बार्गेन चलाते हो। ठीक है ठीक है, तो कितने का हो? Going to shit and first and last. Yeah, look, I'm not usually like this. I'm really sophisticated, all right, and I'm really cool. It's okay. I honestly think it's kind of not like, you know, you're human, you have your flaws, it's quirky. In other circumstances I would be more affectionate towards you, but really now I'm just feeling more like, you know, you're like my little brother, care of my little brother, so I feel like, yeah, dynamic is shifting. So you have a bladder problem? Yes, I really do. Sick. You see, 99% of cases, such things are psychological. Psychological. You're weak. Mentally. Weak. Look, it's not like it happens all the time. Is it happening now? Is it happening now? Tell me, look, do you want to go to the bathroom? Yes, I do. I knew it. You see, you cracked. You cracked. You're weak. Please, do you have a bathroom? Of course I have a bathroom. I'll be... It's for the strong. So you're not going to let me use your bathroom? I'm gonna let you use that bottle in the corner. Use it! Tell me about your childhood. I'm just... What the hell? What? What do you mean, what? I can't go pee on the walls. So I just found a plastic bottle, and that's what I did. You can't do this in the office, you know? This is completely wrong. This is... You worked in an office as a child? Yes. That's really strange. My dad believed that I should be a real tough person. Oh, wow. Okay, I see where this is coming from.
You failed to meet your father's expectations. Yeah. And so you were caught pissing in a flower pot. That corner was completely isolated until that idiot came. Not isolated enough. Well, clearly. So I started working when I was like 5 years old. Okay. And then? And then I worked in a tire factory. Alright. Burnt myself a lot. Oh dear. Then I became a welder. Cry me a river! That's a really long, soft story about a problem that's just basic urine control. Oh, you think it's just basic urine control? Yeah, dude. Right? No, you don't know. You haven't ever been to a therapist, have you? I don't need therapy. Oh, you don't need therapy. Mm. You're weak! Weak! Go pee in the corner and tell me about your childhood. What? That's how I treat all my patients. I suppose you're the doctor, but I... I suppose I am. You may think you don't need therapy, but trust me, I know the science. Oh. Oh, yes. Please tell me, what are the signs? Psychoanalyzing. Yes, well, firstly, the fact that you think you don't need therapy, and look at you all acting oh so high and mighty. At least I'm honest about my problems. I was a welder once, you know. I worked in a tire shop. Burnt myself a lot. Yeah. My father believed in making a tough person out of me. Yeah, I got problems. So you like to project the fact that you're strong in order to compensate for your weaknesses? Which is exactly what you're doing. Oh well. I'm not the one bothered right now. Oh well, why don't you tell me about your childhood? Get out. You must repent for your sins.
Repent for my sins? Yes, that's the rule. Alright, what sins have I committed, God? Seriously? You must reflect and look inside your soul. God, I've been a pretty decent guy up till now. Pretty nice. Look inside your soul. Your soul. Look inside your soul. Look deep. Look inside. What's inside your soul? That's good, we're making progress. Alright, sorry, God. Shut up. And that's how you leave the room. Scene. Thank you, thank you. Thank you, you're a wonderful audience. Come again in 2 weeks, I believe it's going to happen again. And now, without further ado, I will introduce you to the star improvisers of Pakistan. You know who they are. Everyone does. It is LOLWaalay! So, another big round of applause for Bearfeet. How many people have seen improv before, by the way? By a show of hands. Oh, you have? I was totally thinking that you might be the two people in the whole crowd. But lovely, the elderly gentleman and the lady over here have seen improv. Improv mein basically yehi hota hai ki hum aapse ek suggestion lete hain and then we make up scenes spontaneously. Short form mein hum games khelte hain, long form mein ek continuous hota hai, like you have seen. 20, 25, 30 minutes ka ek lamba improv scene hum log karte hain. So, hum log bhi yehi karenge, we'll take a suggestion from you guys and then we'll put up a show and it will go on for at least half an hour. So, without further ado, my fellow LOLWaalay! Okay, so we're just gonna keep time? Yep. Good? Okay. So, okay, now all I want from you guys is a buzzword. Anything that comes to your mind, just the first thing that comes to your mind. Anything. Click. Click. Something else. Anything else. Rust. Sorry? Rust. Pamper. Pamper? Okay, pamper it is. Go. Think. Ek baar main ghar pe baitha hua tha, to my cousin was over and she said ke ye kuch saman hai, wo leke aa jana. So she gave me a parchi and then I went down and मैं दुकान पे गया और ये regular मेरी दुकान है जहाँ पे मैं सौदा लेने जाता हूँ तो वहाँ पे सोलिस्ट में पढ़ने चाहिए मैंने कहा दूध निकाले डब रोटी एक always का pink वाला and he looks at me and we share this अजीब सी लोग हैं वो ladies वाला pamper मैं कहा हाँ तो कहता है अच्छा वो पूरा पिंक वाला दूँ या जिसमें पिंक पट्टी है अब मैंने कहा मुझे तो नहीं पता अब उस ज़माने में फ़ोन भी नहीं था आई वॉज लाइक 15-16 सो अब मैं जा रहा हूँ अब मैं गैस कर रहा हूँ कि वो कौन सा है उसको अल्ट्रा वाला सही लगेगा या सो आई फाइनली इट वॉज अ वेरी एम्बेरसिंग एक्सपीरियंस बट नाउ आई डोंट गेट एम्बेरस आई एम ओल्डर बट आई वॉज यंग आई डिडंट नो So finally got it and वो छुपाते ऐसे ना वो brown bag में लगा जिससे मैं चर्च लेता हूँ वो इससे बेहतर छुपाने से याद आया मैं जिना हॉस्पिटल के पास रहता वहाँ पे ना एक जगह होती थी उसको गंदी गली कहते थे बिकॉज गंदी गली थी यस इसलिए तो खैर वहाँ पे एक परचून की दुकान होती थी वहाँ पे अक्सर मतलब लाइक टॉफी वगैरह लेने जाता था आई वॉज यंग मैं बाकी में टॉफी वगैरह लेने जाता था लेकिन वहाँ पे ऑफकोर्स सारे आइटम मिला करते थे तो एक अंकल आए वो आए थे बेसिकली कॉन्डम्स लेने के लिए ठीक है द स्टोरी इज नॉट अबाउट कॉन्डम्स इट्स द वे इन विच दिस स्टोरी हैपेंड मैं कह रहा था हाँ भाई राशिद भाई आप फलाना फलाना दे दें और अंकल जो यहाँ पे आगे खड़े हुए अंकल के पान मुंह में पान भरा हुआ है मोटे से अंकल है हाथ में मतलब पता नहीं अजीब कोई सौदे की थैली है और उन्होंने इशारा किया
क्या हो रहा है? और वो राशिद भाई भी कह रहे हैं क्या ये तिब्बत स्नो, बट ही स्टिल अभी देख रहे हैं क्या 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 मांग रही है। इवेंचुअली वो ये हुआ कि भाई वो साथी का बेसिकली पैकेट पड़ा था, अब वो राशिद भाई ने देखा कि वो अच्छा ही है। अब राशिद भाई भी ऑकवर्ड है कि बच्चा खड़ा 13 साल का, उन्होंने उठाया ऐसे करके वो डब्बे के ऊपर रख दिया और उन अंकल ने लिया। अब पता नहीं क्यों हमारा बस एक ऑकवर्ड आई कॉन्टैक्ट हुआ 3 लोगों का। That's where it ended. I used to live in an apartment. तो बहुत अच्छा सा apartment था और अच्छे लोग रहते थे, साफ सुथरे। तो एक randomly एक मतलब for a period of time एक अजीब सी family आके रहना शुरू किया apartment। वो नहीं एक family होती है जब इनसे पता नहीं कैसी वाइब जाती है, एक होता है कि यार इनसे दूर रहना। माएँ बच्चों को बचाती हैं, अब्बा उनके वालिद साहब से बात नहीं करते, अम्मा उनकी उनकी जो घर की औरत होती है उनसे नज़र नहीं मिलाती, यू नो, तो वो वाली वाइब जाती थी उनसे। और टर्नड आउट वो थोड़े अजीब से थे, मतलब वो गाड़ी भी गलत पार्क करते थे, उनके बच्चे बहुत ही शेडी स्कूल में जाते थे, मतलब अपार्टमेंट से कोई नहीं जाता था वहाँ पर, नाम भी कुछ अजीब सा, कुछ कैसर पब्लिक स्कूल टाइप कुछ नाम था। खैर मेरी जब फाइनली हटी वो तब हुआ कि हम नीचे क्रिकेट खेल रहे थे और अच्छा खासा मैच चल रहा था लाइक एनी अदर इवनिंग, और भड़ाम से ऊपर से नीचे से एक पैम्पर गिरता है एंड आई थिंक इट्स क्लोज, लेकिन बाय द टाइम इट फेल ड्यू टू द इम्पैक्ट वो पूरा खुल जाता है और मेरी हट गई क्योंकि वो पिच पे आके बिल्कुल बीच में हु थ्रोज अ ब्लडी पैम्पर फ्रॉम दैट बैल्कनी यार, मतलब अच्छे खासे आपके पास, मतलब सही है हमारा वेस्ट सिस्टम इतना अच्छा नहीं, लेकिन आपके घर में डस्टबिन है आप उसमें डाल सकते हैं। फिर तो मतलब हमने सॉर्ट ऑफ पिच हमें रिमूव करनी पड़ी किसी और जगह पर क्योंकि बीच में इतनी बड़ी डिस्ट्रैक्शन आ गई थी। थोड़ी देर बाद लिटरली एक मतलब चूसा हुआ टिक्का लाइक हड्डियां से धड़, भाई क्या हो रहा है भाई, इज इट सपोज्ड टू रेन गार्बेज टुडे और व्हाट। अच्छा जहाँ पड़ोसियों की बात हो रही है तो मेरा भी बहुत अजीब अजीब से एक्सपीरियंसेस रहे हैं अजीब अजीब पड़ोसियों के साथ। जहाँ मैं पहले रहता था वो इट वॉज लाइक अ 3-story हाउस, हम लोग बीच में रहते थे, हमारे ऊपर एक फैमिली थी और नीचे जो थे वो लैंडलॉर्ड्स थे। तो क्या होता था ऊपर से किसी की कोई चीज़ गिरती थी ना नीचे लैंडलॉर्ड्स वो उठा के यूज़ करना शुरू हो जाते थे। ऊपर से एक दफ़ा ये हुआ कि हमारे ऊपर जो है छोटे बच्चे वगैरह रहते थे उनके कपड़े गिरते थे नीचे और हम देखते थे कुछ दिनों में नीचे उनों के कपड़े बच्चे जो है ना वो कपड़े पहन के घूम रहे। इसी तरह आई मूव टू अनदर प्लेस, आई थॉट चलो ठीक है हो सकता है कि आप थोड़े बेहतर नेबर्स मिले सब सेट हो जो भी हो। सो आई हैड दिस हैबिट ऑफ प्लेइंग लाउड गिटार एट लाइक 3 AM एट नाइट। तो मैं भी बहुत अच्छा नेबर नहीं था वैसे। तो मैं एक दिन ये कर रहा था तो थोड़ी देर में ये हुआ कि DHA में रहता था तो एकदम से DHA की बाहर गाड़ी आ गई और घंटियाँ बजना शुरू हो गई। जाके बोला तो दो टोंग वाले गार्ड्स खड़े हुए थे, कहते बेटा आपके आवाज़ आ रही थी कुछ आप गाना वाना बजा रहे हो। मैंने कहा जी मैं गिटार बजा रहा, कहते आपके साथ वालों ने कंप्लेन किया। मैंने उनके दरवाज़ा बंद किया, वो गया, मैंने अपना गिटार ऑफ किया सब कुछ, मैंने ऊपर जाके देखा लेकिन ये हो क्या है। मैं थोड़ा सा खिड़की खोल के देखा उनकी पूरी फैमिली यूँ खड़ी हुई देख रही। मैंने थोड़ा सा ये किया, मैंने कहा शायद उन्होंने देखा नहीं लेकिन वो सब मुझे ही देख रहे थे, देख लिया मैंने सॉरी यूँ माफ किया और बंद कर दिया। इससे पहले मुझे एक और चीज़ याद आती है कि जिन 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 घरों में मैं रहा हूँ वहाँ जिन जिन बहुत असरार रहे हैं। अपेरेंटली वेयरएवर प्लेस दैट आई मूव इन कुछ ना कुछ इस तरह की एक्स्ट्रा पैरानॉर्मल एक्टिविटी चलती रहती है। तो द हाउस दैट आई मेंशन 3-story उसके टॉप वाली छत में जिन रहा करते हैं और लिटरली और इस तरह के सीन हुए उन लोगों के साथ कि उनके घर में कोई चलता हुआ जा रहा है एकदम से और वो देखे और वो पूछे कि ये कौन क्या, तो पता चला कि वो जिन था। हमारे एक टीचर होते थे वो बेसिकली इस तरीके से पढ़ाते थे, वो वाले टीचर नहीं होते जो प्रोजेक्टर पे बुक खोलते हैं बुक में से रीडिंग कर रहे थे वो भी गलत। सो देयर वाज दिस टेस्ट कॉल्ड फॉर एग्जांपल नूप टेस्ट होता है KNOOP। तो अगर दिस टेस्ट इज प्रोनाउंस्ड KNOOP नूप और बुक में लिखा हुआ है कि लाइक प्रोनाउंस्ड NUP प्रोनाउंस्ड NUP नूप। एनीवे तो उनकी क्लास में हम लोग करते क्या थे कि प्रोजेक्टर का रिमोट लेके आ जाते थे और रिमोट से वो बेसिकली एक लड़का जो जेब में लेके बैठता था और जैसे पलटता था तो यूं करके ना पॉज करता था प्रोजेक्टर। उनको हमने कन्विंस कर लिया था कि सर इस क्लास में साया है जिसकी वजह से आप जब पढ़ा रहे होते हैं ना तो स्क्रीन बेसिकली पॉज हो जाए और वो पूरे सेमेस्टर उन्होंने 5 courses है, 5 courses में उनको ये हुआ कि यार ये क्या होगा, आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू करते थे जैसे ही पॉज करते थे आप स्क्रीन। सो बेटा सर इधर हो। जी हां।
Step into my study, please. अच्छा, फिर से कंप्लेन आई है आपकी. मेरी? हम्म. क्या किया मैंने? आप टीवी पे क्या देख रहे थे अपने रूम में? आपको पता है ना आपका टीवी यहाँ है, पीछे खिड़की है, खिड़की खुली रहती है आपकी सारा वक्त, क्योंकि एसी चलाना आपका इजाजत नहीं है इतनी यंग एज में. हाँ वो आपने बोला था बोन्स वीक हो जाएंगे. बोन्स वीक हो जाएंगे. बोन्स वीक और किस चीज से होते हैं? जब मैं दूध नहीं पीता. That's my son. पर अबू मैं सब मैं ना स्पंजबॉब स्क्वायरपैंट्स देख रहा था और उसने पैंट्स उतार दिए. तो जस्ट फॉर मैं आई कैन कंट्रोल इट ना वो ऊपर से आप ये चर्च डाल के पी रहे. देखो बेटा आपको मैं बता चुका हूँ ये चर्च. नहीं बेटा डरने की कोई बात नहीं. अम्मा मुझे लगता है वो मेरे साथ आके सो जाता है. बेटा चौकीदार है उसका, हमने क्वार्टर अलग बनाया है. चार फ्लोर ऊपर है यार, वेट करना पड़ता है थोड़ा.
ये देखो ना, ये सामने ही लगा हुआ, ये नया खाड़ी का मैंने उसमें देखा था मैगजीन में। मेरे पास है ना अम्मा, यहाँ पे वो है ना डंडा है, वो जैसे पतंग में गिराता ना वो, उससे गिरा देते। क्या बोलते, इतना लंबा डंडा दिखाओ। ये ना नीचे रख, तूने भंगी का डंडा चोरी किया। भंगी को निकाल दिया, मैं उसका काम कर रहा हूँ, साइड में उसके भी कपड़े दे देता हूँ। ये कब तक ये चलेगा भाई? अम्मा आप कमा रही नहीं हो, कुछ सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, तो मैं भंगी नहीं बनूं साइड पे, ओनली ऑन संडे। भाई खुदा के लिए शर्ट दे दीजिए वापस, मेरी थी, बच्चे की नहीं थी। बड़ी है आपके ऊपर वैसे। छोड़ देना कपड़े, छोड़ दे, मैं ऊपर से और फेंक देता हूँ। ठीक है पापा। अच्छा ये तू मुझसे गंदी गंदी फिल्में ले जाके घर पे देखता है, तेरे अबू को पता लग गया है, अभी उन्होंने स्कूल में मेरी शिकायत लगाई। अच्छा तो नेक्स्ट टाइम साथ देखें, क्या क्या कैसे कंपनसेट करूं तो मैं। अब बाबा ये कोई सही बात तो नहीं है ना, तो वो 50-50 में मेरे से सीढ़ियां लेते हो। हाँ। अभी रेट बढ़ गया है, अभी है 150। थोड़ा कम होगा बाबा? कैसे कम कर दे, तुम्हारी अबू ने शिकायत लगा दी है, मेरा मेरी अम्मा ने मेरे घर के मेरे कमरे का लाख निकाल दिया है। वो कहती है तुम गंदी गंदी फिल्में लगती हो, अभी मेरे को अलग जगह पे रखना है। हाँ? उसका भी तो किराया देना है। असर बेटा पड़ोसी के घर में क्या कर रहा हूँ अपना? बाबा ये कौन सा आबा है तुम्हारा, मेरे घर में क्यों आ रहा है? मैं उनको बता के आया था ना कि मैं तुम्हारे पास, हम बस ज्योमेट्री का काम कर रहे थे कि है ना सर्कल इतना। नहीं नहीं नहीं, नहीं, नहीं मैं अभी आ रहा हूँ, मैं घर के अंदर आ रहा हूँ। अंकल अंकल मेरा मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, ये आपका पर्सनल मैटर है। मुझे एंबैरेस कर लो बेटा, तुम तो घर चलो तो मैं एंबैरेस करता हूँ। बेटा मैं नहीं आ सकता वापस, मैंने दूसरी फैमिली स्टार्ट कर ली है। अपन तो राइड एंड कर देना, एंड कर दे उनके साथ राइड। बेटा ये करीम नहीं है, ये शादी है, ठीक है? अब ये के साया अंकल बहुत अमीर है, साया इंडस्ट्रीज है उनकी पूरी, जहाँ जहाँ शेड नहीं होता वो साया लगा देते हैं, बड़ा काम है उनका। तो तुम खुश रहो और अंकल साया को अब्बू बना दो, ठीक है? अब्बा लेकिन हमारे घर में तो वो लगे। देखो मेरा बेटा बड़ा, ये देखो आपका बड़ा बेटा है, उससे भी बड़ा। कौन है तुम? मैं बड़ा हूँ। चलो जा यहाँ से। हुश हुश अब्बा मैं बेटा हुश। अब्बा यहाँ तो कंकर है। आ बेटा ये बस मिस्टेक है। हमारे पास नया माल आया है, ग्रीन वाला। सर देखिए आपको हमने बहुत दफा बताया है कि फैक्ट्री आउटलेट पे आके आप वापस नहीं चीजें बेच सकते। वो हमारा वो पार्टनर है ना, वो वापस देता है तो हम आपको आके देता है ना, तो आप क्या करेगा? हम आप अंदर आ जाए, आप ऐसा करिए अंदर है, ठीक है? मैं आपको अपने हमारे मार्केटिंग मैनेजर से मिलवा देता हूँ, ठीक है? वो आपका हल ये कर देंगे, सारा सही। फुल मस्त कॉफी जी।
क्या हो गया? आप
लग रहा है इस घर में भूत है बेटा, एक लड़का तुम्हारी अम्मी बना हुआ है। ये कौन है? ये आपका पोता? अरे क्या हो रहा है? हेलो, मुझे लगता है दादा आउट हो गए। सुना है मैंने लक्स वो मैं ड्रग्स आ रहा है। पोता, पोता आपका, आपके बेटे ने तुझसे शादी कर ली, आपका दिमाग क्यों आउट हो गया? नशे ज्यादा कर रहा हूँ शायद। यार आप लोग क्यों शोर मचा रहे हैं? वो साया लॉन पे सोता है। मैं
क्या मसला है यार? अच्छा तुम लॉन साफ करने आए हो, प्लीज कैरी ऑन। ये तो इतनी पड़ोस वाले अंकल यहाँ के क्यों सो जाते हैं? इनकी हशीश चर्स जो भी पीते हैं इनको दफा करो यार। भाई मैं बता दूं, आप डील करें सर। गाले से ओए सर, सर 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 आप गुस्सा नहीं हो सर? सर आप गुस्सा नहीं हो? मैं फिर आदमी मैं मारूंगा किसी को, मैं बता दूं। ठीक है आप गुस्सा नहीं हो, मैं हूं तो माली। हाँ जिस जो किसी का हस्बैंड है। अबे कौन है तेरी बीवी? पर मैं वैक्स भी करता हूँ। आप मैं वैक्स टू रिलैक्स करता हूँ, वैक्स टू रिलैक्स। आप बैठ जाए भाई, मैं आसानी से रिलैक्स नहीं होने वाला। आप 10 मिनट मुझे दे, देखते हैं तू कैसा रिलैक्स है। कर रिलैक्स, लव मी हॉट वैक्स, लव रिलैक्स कर मुझे। हॉट वैक्स है ये, ग्रीन में भी है, पिंक में भी है, वाइट में भी है। आप फोन लगा के देखिए साहब, आपसे मैंने कहा है माल गेट पे ड्रॉप करके चले जाने। होम डिलीवरी का मतलब नहीं होम के घुस के अंदर ले बिना आज पहली बार ऐसा रूप देखा तुम्हारा। मुझे छू रहा है, आप बैठे बैठे देखते रहेंगे? अबे मुझे रिलैक्स नहीं करो तुम लोग। The something that we're going to do is, it's called Verge Verse. So basically what we do, we'll do verse versions of things that you will suggest. So it could be professions, it could be life events, it could be occupations, it could be anything. So any suggestion for an occupation? Iron Man. Anything morning else? Morning shows. Okay, morning show host. Let's do Verge Verse morning show host. Welcome to the morning show. It is currently 11 p.m. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये है हमारा मॉर्निंग शो और इस मॉर्निंग शो की खास बात यह कि हम इसमें काम की बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर मॉर्निंग शो। आपने काली फिल्म देखी है? हम आपको काली फिल्म दिखाएंगे। Assalamualaikum viewers, ये हमारा मॉर्निंग शो है। हर मॉर्निंग शो में शादी होती है, but we are going to take it one step ahead। चले भाई, बच्चा निकाले। Okay, well, any other occupation? ग्रीन वाला है, ऑरेंज वाला है, येलो वाला है, ब्राउन वाला है, ब्लैक वाला है। केले वाला, केले वाला। अबे ये सेब कैसे दिए? थैली में। फलवाला मेरे पास है, भिंडी, आलू, टमाटर, हरा धनिया, बस। ओके, एनी अदर ऑक्यूपेशन? टीचर, वर्ल्ड वर्स्ट टीचर। ओके अशोक बेटा, लंच में क्या लाओ? पैर उठा के दो। The formula is F is equal to GMM over R squared. Samjhe? Okay.
Okay, any other profession? Dentist. Dentist. What was dentist? और किस में दर्द हो रहा है इस बारे में? इस बारे में? सर एक क्रेजी ट्रिक दिखाऊं आपको. हेलो. आप मरने वाले. नर्स सेक्शन दे. जी आप प्लीज गार्गल कर लें. पानी इसमें दोबारा थूक दिएगा प्लीज. We believe in renewable water. खुद का खाते हैं. मुझे भी दो. निकाल लिया. ओके वी शुड डू एन इवेंट. एनी इवेंट. एनी लाइव इवेंट. कॉन्सर्ट. Anything else? Life. Zindagi mein figure. Wedding anniversary? School prom. Anything else? Funeral. A little dark. Wedding anniversary. Yeah. This is the words. हमारी वेडिंग एनिवर्सरी है. तो तुम हमेशा कंप्लेन करती हो मैं बहुत काम है हर चीज मैं करूँ. हाँ दिस सेकंड वाइफ. I'm also a husband. Begum, aankhein band karo, aankhein band karo. Itne beautiful hilltop pe aaye hain hum. Abhi tumhara surprise aane wala hai. Zara 10 tak ginna. 1 2 3 4 5 6 Shumai. Oh! Okay, any other life event? Cooking show? Yeah. What's worst things to do at a cooking show? Take it away. 2 kilo aloo, 1 kilo tomato, and then you KFC se order kar lenge. 30 minutes. Now we will add 1 chutki namak. अच्छा बन रहा है. मैं भी बहुत अच्छे समोसे बनाती हूँ. चलो छोड़. तो हम ये सब प्रिपेयर करेंगे और अपने हाथों से सारे इंग्रेडिएंट्स और जब आप ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हम बना लेंगे. कट. आने में असली शेफ आ जाए. चला दे भाई. ओके एनी अदर लाइफ इवेंट. धरना. यार ब्रो बहुत गुस्सा आ रहा है. हाँ यार आई फील यू ब्रो. Actually, sahi hai.
हमारी माँ ने पूरी करो, हमारी माँ ने पूरी करो। इसको कब मिलाएंगे इसके अंदर? हाँ, है ना? हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो, बनियान सस्ती करो, बनियान सस्ती करो, हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो। ये लो बेटा।